ये है दिल्ली दर्पण, दिल्ली एनसीआर का नंबर 1 वेब चैनल। आर्ट यानी कला का प्रेमी आखिर कौन नहीं होता। सभी को कला जरूर लुभाती है। इसी कला का प्रदर्शन करने के लिए दिल्ली के सीपी में भी एक आयोजन हुआ, जिसे न्यू दिल्ली म्युनिसिपल कॉरपोरेशन की तरफ से आयोजित किया गया। ट्रम्प ऑफ मास्टर वर्क आवर नेशनल प्राइड के नाम से आयोजित इस एग्जीबिशन में एक से बढ़कर एक कला की प्रदर्शनी की गई, जिसे देखने के लिए एनडीएमसी के अधिकारियों सहित दूर दूर से हजारों की संख्या में लोग पहुंचे थे। यहाँ लगी सभी प्रदर्शनी लोगों को अपनी ओर आकर्षित कर रही थी, लेकिन इस एग्जीबिशन की खास बात ये थी कि इसमें लगी सभी प्रदर्शनियां दिल्ली यूनिवर्सिटी के कॉलेज ऑफ आर्ट और जामिया मिलिया इस्लामिया यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स ने तैयार की थी, जो कि काबिले तारीफ थी, क्योंकि ये सभी बच्चे एक कॉलेज स्टूडेंट होने के बावजूद भी इस तरह की कला को रूप देते हैं जो सभी के दिलों पर एक छाप छोड़ जाती है। जैसा कि आप इन तस्वीरों में देख भी सकते हैं कि सभी पेंटिंग और आर्ट पीस किसी मंझे हुए कलाकारों की कृति लग रहे हैं। इस एग्जीबिशन में कुछ लोग आपस में कला को देखकर चर्चा कर रहे थे और यहाँ मौजूद सभी लोग इस एग्जीबिशन की तारीफ करते नजर आए। कीर्ति कालरा मेरी बेटी है, जो कॉलेज ऑफ आर्ट की स्टूडेंट है। उसकी पेंटिंग्स यहाँ लगी हुई है, वो हम देखने आए हैं और बाकी यहाँ देख के अच्छा लगा। बहुत सारे बच्चों की पेंटिंग लगी है यहाँ पर और काफ़ी सारी पेंटिंग सेल भी हुई है यहाँ पर। फ्री ऑफ कॉस्ट बच्चों को अपनी पेंटिंग्स यहाँ लगाने को मिला और इससे एनकरेजमेंट बहुत मिल रहा है। यहाँ आम लोग आ जा रहे हैं जिनको पता भी नहीं है पेंटिंग्स लगी हुई हैं। मेट्रो के लोग जो आ रहे हैं जा रहे हैं, तो ये अच्छी बात है। बच्चों को बहुत हौसला मिलता है इन सब चीज़ों से। मेरी बेटी की भी वहीं इस कला प्रदर्शनी को आयोजित कराने वाले किशोर लाबर ने बताया कि वो पिछले कई साल से इस कला प्रदर्शनी का आयोजन करवाते आ रहे हैं और उन्होंने साथ ही ये भी बताया कि आज के समय में लोग कला से दूर होते जा रहे हैं, लेकिन ऐसा ना हो इसलिए वो इस प्रदर्शनी का आयोजन करवाते हैं। 2 यूनिवर्सिटी को इनवाइट किया है, कॉलेज ऑफ आर्ट और जामिया इस्लामिक यूनिवर्सिटी, उनको किया है। और इस तरीके का एग्जीबिशन ये जो है तीसरी बार यहाँ पे हो रहा है और इस बार जो है हमने यूनिवर्सिटी को, एक इंस्टीट्यूट को हमने इनवाइट किया है और बच्चों का और प्रोफेसर दोनों का ही काम हमने लगाया है यहाँ पे। लेकिन इस तरीके के पब्लिक जो एरिया और जो पब्लिक प्लेस हम लोग यूज़ करके आम आदमी तक आर्ट को पहुँचाया जा सकता है, क्योंकि आर्ट को आम पब्लिक तक पहुँचाना बहुत ज़रूरी है इस दौर में, क्योंकि हमारे जो आर्ट है वो धीरे धीरे लुप्त होते जा रहा है। महंगाई के इस दौर में जहां एनडीएमसी द्वारा बच्चों की इस प्रदर्शनी के लिए मुफ्त में जगह दी गई, उससे बच्चों को तो प्रोत्साहन मिला ही होगा, साथ ही बच्चों की कला के इस नजारे ने सभी का ध्यान अपनी ओर खींच लिया और दिखा दिया कि भारत की कला का मुकाबला न पहले कभी था और न कभी होगा। दिल्ली दर्पण टीवी के लिए कैमरामैन सोनू के साथ अंशुल त्यागी की रिपोर्ट। लेटेस्ट खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल या फिर लॉग ऑन करें www.delhidarpantv.com। खबरों की कवरेज और विज्ञापनों के लिए संपर्क करें इस नंबर पर।